तुमने कभी नोटिस किया है हमारा स्टमक साउंड क्यों प्रोड्यूस करता है जब हम भूखे होते हैं? जब स्टमक खाली होता है तो डाइजेशन सिस्टम फिर भी काम करता रहता है। स्टमक और इंटेस्टाइन मूव होते हैं ताकि बचा हुआ फूड, लिक्विड और गैस आके बढ़ सके। जब ये गैस और लिक्विड एक दूसरे से टकराते हैं तो वाइब्रेशन बनते हैं और वही वाइब्रेशन साउंड बन जाते हैं, जिससे हम स्टमक ग्रोलिंग कहते हैं। खाली स्टमक में साउंड ज्यादा लाउड होता है क्योंकि उसके अंदर फूड नहीं होता जो साउंड को रोक सके। इसलिए स्टमक के लिए आवाज आए तो इसका सिंपल मतलब है हमारा शरीर खाने के लिए तैयार है।